जिन भाई बंधु को सूखी खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, एलर्जी हो, दम्मा हो, टॉन्सिल बड़ा हो, सांस फूल रहा हो, किसी प्रकार का खांसी है तो उनके लक्षण और होम्योपैथिक जोड़ जोड़ के दर्द के लिए रेउमाकाल। जिन भाई बंधु को इस तरह का समस्या है तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो को शुरू कर रहा हूँ। नमस्कार दोस्त, हम डॉक्टर मुर्ध्वज, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल को। स्त्री पुरुष को सांस फूल रहा हो, कफ वाली खांसी हो, सूखी खांसी हो, एलर्जी हो, दम्मा हो, तो उन लोगों को इस ठंड के मौसम में परेशान हो खांसी से, तो उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट लेकर आए हैं कॉफडीन सिरप। एक कॉफडीन सिरप है महेश कंपनी का। इसको एक कप गर्म पानी के साथ एक ढक्कन डालकर चाय की तरह सुबह, दोपहर, शाम पीने से हर प्रकार की खांसी में यह 70% सिरप कारगर है। यह इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। हम अपनी क्लिनिक पर 70% लोगों को यह कॉफडीन सिरप से पूर्ण रूप से ठीक करते हैं। तो जिन भाई बंधु को इस तरह का समस्या है तो कॉफडीन सिरप अवश्य इस्तेमाल करें। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। कमेंट बॉक्स में राय ज़रूर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर अगला वीडियो मिलूँगा। नमस्कार।